हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अनीता नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। ना कोई जिद है ना कोई गुरूर है हमें, ना कोई जिद है ना कोई गुरूर है हमें, बस तुम्हें पाने का सुरूर है हमें। एक गुनाह है तो गलती की हमने, एक गुनाह है तो गलती की हमने, सजा जो भी हो मंजूर है हमें, सजा जो भी हो मंजूर है हमें।